बैक। आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन का शीरा। और इसको हम बेसन का दूध भी कहते हैं। ये आजकल मानसून में बहुत ही हेल्दी माना जाता है। ये बॉडी के लिए बहुत ही बेनिफिट है। सर्दियों के मौसम में दादी नानी के नुस्खों में इसको बच्चों को भी दिया जाता है। ये कफ और कोल्ड के लिए बहुत ही बेनिफिट है। कोई भी सर्दी का मौसम हो या मानसून का मौसम है या नॉर्मल टाइम पे भी अगर आपको सर्दी और कफ जैसा फीलिंग हो तो आप इसको शौक के तौर पे भी बना के खा सकते हैं। इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बल्कि ये बेनिफिट ही है हमारे लिए। मैंने गैस पे देसी घी को गर्म कर लिया है, गैस ऑन कर लिया। ऑलरेडी मेरा घी गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बेसन। ये 3 से 4 स्पून है। अब इनको अच्छे से कम आंच पे सेक लेंगे। देखिए, अब धीरे और सिम आंच पे मैंने इसको धीरे धीरे सेक लिया। इसको और अच्छे से डार्क ब्राउन होने देंगे। देखिए, अभी हमारा बिल्कुल अच्छे से डार्क ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे अकॉर्डिंग टू टेस्ट। अब इसको थोड़ी देर मिलाएंगे। अब हमने इसमें चीनी डाल के थोड़ी सी सेक दे दिया है। अब हम इसमें दूध डाल देंगे। धीरे धीरे से डालेंगे ताकि लम्प ना बने, और हिलाते रहेंगे। बस अब छोड़ देंगे और सारा दूध डाल देंगे। ये हमारा 3 से 4 कटोरी या कप के अकॉर्डिंग बन रहा है। इसको अब अच्छे से पकने देंगे। पक जाने के बाद इसको एक उबाला आने देंगे हम इसको। देखिए, अब इसमें एक उबाला आ चुका है। अब हम इसको सिम गैस करके धीरे से पकने देंगे। अब देखिए, ये हमारा अच्छे से गड़क के बहुत ही मीडियम आंच में गड़का है और ये रेडी हो चुका है। अब हम इसे गर्मा गर्म कटोरी में डाल के सर्व करेंगे और टेस्ट कराएंगे। आइए देखते हैं कैसा बना है। देखिए, ये हमारा बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम सब इसको टेस्ट करते हैं। आइए अब टेस्ट करते हैं हम। Like, share and subscribe. Please like, share and subscribe Kavya's channel. Thank you.